हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानते हैं पतंजलि दिव्य ब्रोंकोम टैबलेट के फायदे, नुस्खान और सेवन करने की पूरी जानकारी। यह दवा का नाम ब्रोंकाइटिस रोगों के नाम पर रखा गया है। इसको ब्रोंकाइटिस रोगों को ठीक करने के लिए बनाया गया है और इसका उपयोग खांसी, अस्थमा को ठीक करने के लिए किया जाता है। अब जानते हैं पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट के फायदे और उपयोग। पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट का उपयोग ब्रोंकाइटिस रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है। आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आपके लिए ब्रोंकोम टैबलेट फायदेमंद है। अस्थमा, खांसी, गले में खराश रहना, गले में दर्द होना, निगलने में परेशानी होना इत्यादि रोगों में ब्रोंकोम टैबलेट फायदेमंद है। फ्रेंड्स, ये है पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट के फायदे और उपयोग। अब जानते हैं पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो इसमें लौंग, दालचीनी, सौंठ, मुलेठी, तुलसी, अदरक भस्म, छोटी पिपली, कलावासा, सफेद बासा, छोटी कटीली, तेजपत्ता, गोदंती भस्म, कपर्दक भस्म इत्यादि आयुर्वेदिक पदार्थों से बनाया जाता है। अब जानते हैं पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट के सेवन विधि के बारे में। तो ब्रोंकोम टैबलेट की 1 से 2 गोली दिन में 2 बार सुबह और शाम खाना खाने के बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ करें या डॉक्टर की सलाह अनुसार करें। बेस्ट रिजल्ट के लिए इस टैबलेट को कम से कम 1 महीना इसका सेवन अवश्य करें। अब जानते हैं पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट के नुस्खान और सावधानी के बारे में। तो ब्रोंकोम टैबलेट को आयुर्वेदिक पदार्थों से बनाया गया है, इसलिए इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। लेकिन इस टैबलेट को लेने के बाद आपको हेल्थ में कुछ इश्यू लगता है तो आप इसे लेना भी बंद कर सकते हैं या डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। अब जानते हैं सावधानी के बारे में। तो इस दवा को बच्चों से दूर रखें, ओवरडोज से बचें। अगर अन्य कोई दवा चल रही है तो इसका सेवन डॉक्टर की सलाह अनुसार करें। गर्भवती महिला और दूध पिलाने वाली माताएं इस टैबलेट का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट आपको कोई भी पतंजलि स्टोर में या मार्केट में आराम से मिल जाएंगे। वैसे तो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। बात करते हैं इसके एमआरपी के बारे में। तो एमआरपी 250 रुपये इसकी एमआरपी है और आपको 60 टैबलेट मिलती है। फ्रेंड्स, ये है पतंजलि ब्रोंकोम टैबलेट की पूरी जानकारी। अगर आपको किसी प्रकार का सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, धन्यवाद।